तो सभी भाइयों को मेरी तरफ से नमस्कार और बहनों को भी। तो जो शेर है पहला, जमाना जानता है मेरा आशियाना, जमाना जानता है मेरा आशियाना, पर मैं जमाने से छुपाना चाहता हूँ अपना आशियाना, क्योंकि मुझे डर है इस बात का कि हम दो के बीच कोई तीसरा ना आ जाए और सबकी तरह परमात्मा हमारी कहानी भी अधूरी ना लिख जाए। रिश्तों को निभाना मैं भली भांति जानता हूँ और दुश्मनों को सताना भी मैं अच्छी तरह जानता हूँ, और तू मुझे क्या सिखाएगा दोस्तों और दुश्मन के बीच फर्क, मैं दोस्तों को दुश्मन बनते अपनी आंखों से देख चुका हूँ। कितना आगे निकल गया है ये नेता लोग, कितना आगे निकल गया है ये नेता लोग, चंद पैसों से खरीद लेते हैं वोट ये अपना नेता लोग, कितना आगे निकल गया है ये नेता लोग, गरीबों की बस्ती उजाड़ कर उस बस्ती पर मस्ती करते हैं ये नेता लोग, आखिर कितनी तरक्की कर गए हैं ये नेता लोग। घबरा रहा हूँ मैं अपनी मुसीबत को देख, घबरा रहा हूँ मैं अपनी मुसीबत को देख, फिर भी अपनी मंजिल पर पहुँचना चाहता हूँ मैं अपनी माँ को देख, पर मेरे दुश्मन मेरा पांव पीछे की ओर खींच रहे हैं, मुझको गिराना चाहते हैं मेरे दुश्मन लोग, पर इनको कुछ समझाओ यार कि मेरा हाथ किसी अरे गहरे ने नहीं थामा, मेरा हाथ मेरी माँ ने थामा है, तो भला तुम ही बता दो कौन गिरा सकता है इस नादान से बच्चे को। आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था मैं अपनी मंजिल की ओर, आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था मैं अपनी मंजिल की ओर, पर तरक्की देख मेरे अपने ही पांव पीछे की ओर खींचने लगे, तो मैं अपने दर्द का क्या गिला करूं जब दर्द देने वाला अपना ही कोई खास है। मेरी मोहब्बत का सिलसिला कुछ इस कदर रहा, मेरी मोहब्बत का सिलसिला कुछ इस कदर रहा, पहले दिन हुआ प्यार, दूसरे दिन मैंने किया इजहार, और तीसरे दिन पड़ गया मैं बीमार। तू बात नहीं करती मुझसे चल कोई बात नहीं, तू अपने दिल के राज नहीं कहती मुझसे चल कोई बात नहीं, पर दुनिया वाले को ये मत जता कि मैं तेरी हूं, अब इतनी तेरी औकात नहीं। जिनको तूने पलकों पर बैठा रखा है मेरे दोस्त, उनको कभी सरकों से लाए थे हम, और जिन पर आज तुझे बेशुमार प्यार उमड़ रहा है, कभी उनसे भी हम प्यार किया करते थे, और जिनके साथ आज तू वफा की कसमें खा रहा है, उन्होंने बेवफाई की है मेरे साथ मेरे दोस्त। ना मेरे पास पैसा है, ना गाड़ी है, ना बंगला है, फिर भी मुझे कोई गम नहीं, क्योंकि मुझे पता है मैं एक ना एक दिन बहुत ऊपर जाऊंगा, ये मैं नहीं पगले, ये मेरी प्यारी माँ हर रोज कहती है। तू हंस रही है मेरे बुरे हालात को देख, और मैं कितना पागल हूं कि मैं हंस रहा हूं तेरी मुस्कुराहट को देख। इश्क मोहब्बत हम जैसे नौजवानों की कहानी है, सफल हो जाए वो तो अलग बात है, अधूरी रह जाए ये भी एक कहानी है। तो ये जो है लास्ट है, मेरा तो नसीबी खराब था जो उससे प्यार कर बैठा, और ये क्या हाथों की लकीरों में से लकीरें गायब होने लगी, पर मैं ये बात कहाँ समझ पाया, और अगले दिन मिलने मैं उसके घर जा पहुँचा, और घर जाकर पता चला कि वो घर पर नहीं है, तो मैं इससे मिलने मैं खुदा के घर जा पहुँचा। तो धन्यवाद।